अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इस प्लग से आप इसकी फ्यूल एवरेज का अंदाज़ा लगा सकते हैं। होंडा CG 125 बाइक, ये फ्लोट लेवल भी इसका नीचे की तरफ झुका हुआ है और मिक्सचर स्क्रू को भी ज़्यादा ये देखें खोला हुआ है, फिर भी इस बाइक की एवरेज ठीक नहीं है। तो ट्यूनिंग के दौरान काफ़ी सारी चीज़ों की चेक करना बहुत ही ज़रूरी होता है। तो सिर्फ कार्बोरेटर की सेटिंग ही काफ़ी नहीं होती, ये पल्सर कोयल का भी आप गैप चेक कर सकते हैं। इसी तरीके से ये देखें फ्लोट लेवल भी इसका ठीक हो चुका है, पल्सर कोयल का गैप भी ठीक होना चाहिए, टैपट की एडजस्ट भी ठीक होनी चाहिए। तो ट्यूनिंग के दौरान इन सारी चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए अगर हर चीज़ अपनी जगह पर परफेक्ट है तभी आपकी बाइक की फ्यूल एवरेज ठीक हो सकती है। तो 125 बाइक यूज़ करने वाले हमेशा अच्छे मैकेनिक का ही इंतखाब करें। तो अगर आप 200 या 300 वाली ट्यूनिंग करवाएंगे तो आपकी बाइक का भी यही हाल होगा जो मैंने इस वीडियो में फॉल्ट दिखाए हैं। जज़ाकल्लाह।